नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरी आंख से अगर इतना आंसू निकल गया ना अल्लाह के खौफ से, जितना मक्खी और मच्छर का पार होता है, बड़ा रोते हैं लोग। मैंने रोते देखे हैं, दौलत के लिए, दुनिया के लिए, दोस्तों की बेवफाई पर, अपने बच्चों की नाफरमानी पर। पैसे नहीं है तो रो पड़े, फलाने ने मुझे तंग किया तो रो पड़े। लोगों के लिए रोते हैं, इंसानों के लिए रोते हैं, रब के लिए रो के देख कितना रोना है। हुजूर फरमाने लगे, जितना मक्खी और मच्छर का पर होता है ना, अगर इतने आंसू रब के खौफ से तेरी आंख से निकल गए तो हुजूर फरमा